दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि यहाँ पे चिड़िया ने अपना घोंसला बना रखा है, इसके बच्चे हैं अंदर। अब पहले ये चिड़िया अपने बच्चों के लिए दिन में कई बार खाना लेके आती थी, लेकिन पिछले 1-2 दिन से मैं क्या नोटिस कर रहा हूँ कि इसने खाना लाना बंद कर दिया है और ये इधर इधर उधर उड़ के ची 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 दिन भर करती रहती है। तो मुझे लगता है कि ये चिड़िया उनको इनकरेज कर रही है कि वो खुद बाहर आएँ और उड़ना शुरू करें, इसलिए शायद इसने खाना देना कम कर दिया है और बच्चे थोड़ा थोड़ा बड़े हो गए हैं। तो वो चाहते हैं कि अब ये उड़ना शुरू करें धीरे धीरे, और इनके पर भी निकल आए हैं अभी छोटे छोटे। ब्यूटीफुल।